इस वॉशिंग मशीन का आप लोग यहाँ पे पिछले वीडियो में देखे होंगे तो आप लोगों को मालूम होगा कि इस वॉशिंग मशीन में यहाँ पे खटखट खटखट का आवाज़ आ रहा था। हम लोगों ने बोला था यहाँ पे नहीं सॉकर आया है। इसका ऑर्डर लगाया, तो यहाँ पे सॉकर हल्का चेंज आव करो, करने के बाद इसका जो हल्का आव करो, लो आवाज़ अपना का आया है। जो समस्या था वो थोड़ा सा 100% पुश इसका पुश सोल्व हो करो। गया। अभी यहाँ पे देख सकते हैं सॉकर यहाँ पे पुराना वाला यहाँ पे निकाल लिया है और नया वाला यहाँ पे पूरी तरीक़ा से इसको चेंज कर दिया। तो पूरा ऊपर से भी खोलना पड़ता है और फ्रंट से भी इसका खोलना पड़ता है। तो पूरा यहाँ पे खोल के यहाँ पे ठीक है, आ गया। आपको आगे से यहाँ पे लगाना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं नया वाला ये सॉकर है, तो सॉकर चेंज किए, प्रॉब्लम सोल्व हो गया साउंड का।